फिल्म स्टर प्रियंका चोपडा ने गणपती के दिन अपनी बेटी मालती मेरी को फ्रॉक के साथ हाथों में चूडिया पहना कर तेवहार मनाती हुई नजर आएं बदा दिन कि प्रियंका अमेरिका जाकर भी अपने संसकार नहीं भूली है अदाकारा ने अपने पती निक जोनस और बेटी मालती मेरी के साथ गणपती का तेवहर मनाया इस दोरान बेटी मालती मेरी को क्यूड गणपती तोफ़े में भी दिया सौफ्ट टॉय के गणपती की ये क्यूड तस्वीर फैंस का भी दिल जीत रही है वह इस खुबसूरत मौके पर अदाकारा अपनी बेटी पर प्यार लुटाती हुई भी नज़र आए। उनकी तस्वीर अब सोशल मीडिया पर जम कर वाइरल हो रही है। इस दौरान नानी मधु चोपडा ने कॉमेंट करते हुए लिखा, May the mighty Vignaharta always shower his choicest blessing on the baby and her family. एक यूजर ने प्रियंका चोपडा की तारीफ करते हुए लिखा, So much proud of you ma'am that you are raising your baby girl with all the Indian rituals. She is so little cute princess. I wish one, she will rule the world like her mom. गनपती बप्पा मोरेया. वह ने एक जोनस ने भी comment करते हुए heart emojis बनाई हैं. एक यूजर ने मालती मेरी के, देसी अंदास पर comment करते हुए लिखा, OMG, she has put bendi on her forehead, literally cried. She is looking so so adorable. एक यूजर ने प्रियंका को tag करते हुए लिखा, Hi Priyanka, I have never done this before, that is comment on a celebrity picture and not sure if this even is a message you will read. But I was moved by the picture you shared with your daughter and connected to it. As a mother of two girls living in London, I am always trying my best to make sure they are connected to their Indian roots. and experience the vast, wonderful and beautiful culture we have to offer. It is a sense of belonging and strength that can felt growing up that I want to share with them too. वैसी केहना गलत नहीं होगा कि प्रियंका भले ही विदेश में रहती हूँ, लेकिन वो अपने भारतिय संसकार और यहां तक की यहां के तीज तेओहार मनाना बिलकुल नहीं भूलती. आपको कैसी लगी? मालती मेरी और प्रियंका चोपड़ा का यह अंदास हमें नीचे कॉमेंन सेक्षन पर लेक कर बताना ना भूलिएगा. तल दन वीडियो को लाइक और शेयर करें, साथी चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लें. मेरी बाइक पर लेक कर लेके का यह अंदास हमें. झाल झाल